तो भैया एक रेडिट यूजर है जहां पर इन्होंने अपना कस्टम गेमिंग रिग पीसी घर पर ही बना लिया है, जहां पर इसका नाम रखा है उन्होंने एक मतलब अलग सा ही नाम रखा है कि न्यूक्लियर फुटबॉल पीसी। मतलब यार कुछ सेंस समझ में नहीं आ रहा, मगर एक ब्रीफकेस पीसी है जहां पर भैया अगर आप ब्रीफकेस देखते होंगे तो उसके अंदर ही एक पीसी बना होता है जहां पर भाई आप अपने मन से डिस्प्ले वगैरह सब कुछ कस्टमाइज करके लगा सकते हो यहाँ पर। और एक कीबोर्ड अलग से और माउस अलग से इन्होंने ले लिया है और उससे गेमिंग करते हैं, जहां पर भाई काफी कमाल का एक्सपीरियंस इसका रहता है। यहाँ पर ऊपर की तरफ डिस्प्ले, जहां पर आप जब भी अपने ब्रीफकेस को खोलोगे तो ऊपर की तरफ डिस्प्ले होगा एंड नीचे उसके कंपोनेंट्स होंगे। तो यहाँ पर अगर बात करें इसकी तो आप इसे घर पर भी बना सकते हो अगर आप एक गीक हो, अगर आप एक मतलब पीसी बनाने के लिए आप अगर पसंद करते हो पीसी बनाना, कस्टम पीसी, तो भाई आपके लिए काफी कमाल है। अदरवाइज जो भी पीसी के बारे में जानना चाहते हैं भाई, इसके जो स्पेसिफिकेशंस उसके बारे में हम बात करते हैं। तो यहाँ पर अगर बात करें सबसे पहले इसके जो फीचर्स की, तो भैया इसमें आपको हार्डवेयर के बारे में मिलता है। तो यहाँ पर हार्डवेयर है इसका Ryzen 5 2600 गीगाबाइट का इन्होंने यूज किया है। Aorus का प्रो वाईफाई जो कि है B450i। एनवीडिया का यहाँ पर इन्होंने यूज किया है ग्राफिक्स कार्ड जो कि है 2017 सुपर FE। यहाँ पर रैम की बात करें तो रैम इसमें आपको मिलेगी 16 GB की 3200 गीगाहर्ट्ज वाली रैम। यहाँ पर अगर बात करें PSU की तो SF600 PSU इसमें यूज किया है। WD256 GB NVMe SSD इसमें यूज की है। और मॉनिटर जो है वो है डेल का P2319H मॉनिटर, जहां पर भाई काफी टॉप नॉच यहाँ पर इसके स्पेसिफिकेशंस है। और देखकर तो लगता नहीं कि भाई मतलब इसके जो स्पेसिफिकेशंस है वो देखकर तो नहीं लगता कि कोई बजट कैटेगरी का यहाँ पर गेमिंग पीसी है। भाई काफी एक्सपेंसिव है, 2017 सुपर FE। मतलब जो ग्राफिक कार्ड हाई एंड ग्राफिक कार्ड्स है वो अभी तो 2018 है, पर 2017 भी कम नहीं है, वो भी इसमें यूज किया गया है। यहाँ पर इसमें आपको वाटर कूलिंग भी टेक्नोलॉजी देखने को मिलती है जो कि भैया आपके पीसी को ज्यादा गर्म नहीं होने देती। जहां पर अगर बात करें वाटर कूलिंग की तो इसमें आपको देखने को मिलता है अल्फा कूल का U116240 यहाँ पर एक NF है, जहां पर अल्फा कूल की तरफ से DDC310 भी इसमें देखने को मिलता है। तो भाई काफी कमाल का यहाँ पर मतलब वाटर कूलिंग भी है, वाईफाई भी है, सब कुछ इसमें दिया गया है। मतलब दिया गया है खुद से इन्होंने यहाँ पर बिल्ड किया है। और लुक भी आप देख ही चुके होंगे यहाँ पर फोटो में, काफी कमाल का लगता है। तो भाई अगर आप घर पे पीसी बनाना चाहते हो कुछ इस तरीके से तो मैं कहूंगा कि भाई काफी कमाल चॉइस होगी। और बजट कैटेगरी में अगर बनाओगे तो काफी बढ़िया रहेगा। तो भाई ये थे इसके स्पेसिफिकेशंस और दुनिया में क्या क्या हो सकता है गेमिंग पीसी कैसे कैसे हो सकते हैं। मतलब ब्रीफकेस गेमिंग की पीसी यार सोचा भी नहीं था, पर ब्रीफकेस बॉम्ब के बारे में सुना था, पर पीसी बिल्कुल नहीं। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके अगर आप बेल आइकन प्रेस करेंगे तो और भी ज्यादा अच्छा होगा। सो दिस इज पृथ्वी फ्रॉम दिस चैनल एंड आई विल सी यू गाइस in the next one.